हिचकी आई पक्का कोई याद कर रहा होगा ना, ऐसा सबको लगता है। और जब हिचकी आती है तो दिमाग में तुरंत किसी का नाम भी आ जाता है। पर ये क्या, साइंस तो कुछ और ही कहता है। दरअसल हिचकी तब होती है जब डायफ्राम, जो एक मसल होती है लंग्स के नीचे, वो सडनली कॉन्ट्रैक्ट करती है और इस कॉन्ट्रैक्शन से हवा फास्ट स्पीड में वोकल कॉर्ड तक जाती है और हिक ये साउंड आता है। मतलब कि कोई याद नहीं कर रहा है, तुम्हारा बॉडी ग्लिच मार रहा है। हिचकी आने के मेनली ये 3 रीजन ही होती है: जल्दी जल्दी खाना खाना, ज्यादा ठंडा पी लेना, या स्ट्रेस या सडन इमोशन। और हाँ, अगर हिचकी 48 घंटे से ज्यादा चली ना तो ये सीरियस भी हो सकता है। इस टाइम आपको डॉक्टर से जरूर मिलना चाहिए। तो अगली बार जब आपको हिचकी आए तो 1 गिलास पानी पी लो, थोड़ा सा होल्ड करो और सोचो। साइंस कहता है डायफ्राम, दिल कहते हो तुम। हिचकी हो या यादें, दोनों अचानक आती है। ऐसे ही मजेदार फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।